बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे पास जो है वो कल्टस का 3 मॉडल है और इसमें कुछ दिन पहले ये मसला आ रहा था कि इसका कार्बोरेटर का जो CDI होता है वो काम करना छोड़ गया था। तो CDI लगाने के बाद भी जो है वो गाड़ी जो है ना मिसिंग का मसला जो है ना बरकरार रखे हुए है। और बाज़ औक़ात तो ये मसला होता है कि 5-10 मिनट के लिए गाड़ी सही चलती है, बिल्कुल फ्यूल एवरेज भी अच्छी आती है, लेकिन 5-10 मिनट के बाद जो है जो वो कॉइल का करंट होता है वो ड्रॉप हो जाता है। मीन्स के कुछ टाइम के लिए करंट आता है और कुछ टाइम के लिए उसमें करंट जो है वो फ्लू ड्रॉप हो जाता है। सो इस मसले को समझने के लिए जो है वो ये बात ज़रूरी है कि करंट ना आने की कई वजूहत हैं और जो इसमें मेन प्रॉब्लम CDI का हो सकता है। अगर CDI भी आपका सही काम कर रहा है और जो डिस्ट्रीब्यूटर की कॉइल्स हैं वो भी बिल्कुल सही हैं, तो फिर जो मेन हमारा कॉइल होता है उसका मसला हो सकता है। तो इसमें मेरे पास ये जो कॉइल लगा हुआ है जी ये पाकिस्तानी कॉइल है जी दे ये जो है पाकिस्तानी कॉइल लगा हुआ था जी। और 2-3 साल के बाद जो है इसमें फिर करंट ड्रॉप होना शुरू हो गया। अब ये गाड़ी जो है ना मिक्सिंग करना शुरू कर रही है, छोड़ देते काम छोड़ देता है जी। इसका। अगर करंट भी चेक करें तो 1-2 मिनट करंट ठीक आएगा, उसके बाद करंट बनाना छोड़ देगा। तो लीड का अगर मसला नहीं है, CDI का मसला नहीं है, तो फिर ये कॉइल का ही मेन मसला हो सकता है जी। ये अभी हम कौन सा कॉइल लगा रहे हैं? ये XR कॉइल, ये XR का जापानी कॉइल है जी। लगा के ट्राई करके फिर देंगे आपको। हाँ तो शादी भी होनी स्टार्ट होनी किसी टाइम करंट छोड़े मिसिंग करके फिर बंद कर देनी है। चाबी से फर्क कोई तमीज जोड़ है। चाबी का फर्क है। हाँ हाँ गरम करनी नहीं, चाबी तो इशू नहीं है। गरम करनी ताई छोड़नी चलने चलने बंद होनी जी। 10-15 मिनट बाद चलते चलते बंद हो जाती है। पहले RPM ड्रॉप कर दिया, फिर हल्की हल्की मिसिंग करके बंद हो जाती है। पुरानी वाली उतारना नहीं, और लगा रहे पहले एक बार पहले चेक करना है, ठीक है कर लेना। वो बता ये अभी जो है जापानी XR की कॉइल लगा दी हमने जी। अब इसको एक दफ़ा हम चेक करेंगे। जरा सरफ मारे ना, लाइट थोड़ा पीछे करो, लाइट पीछे करो। दे रही है करंट? आप स्टार्ट करें।
कॉइल को चेक करने के लिए कि ये वर्किंग में है या कुछ देर के बाद काम तो नहीं ली सकती, करंट बनाना ना छोड़े, गर्म नहीं होना चाहिए उसको। तो अभी गाड़ी को जो है इडल में रेस दे के चेक कर रहे हैं 2-3 मिनट के लिए कि जो कॉइल है वो प्रॉपर करंट बना रहा है। लेकिन दरमियान में अगर करंट को नहीं बनाएगा तो गाड़ी मिसिंग करेगी या दरमियान में बंद होगी। तो अभी उम्मीद है कि ये वाला जो काम है इंशाल्लाह ये हो सकता है। तो अभी हम देख रहे हैं कि जो डैशबोर्ड में स्पीडोमीटर है इसमें जो आरपीएम्स हैं ये सम टाइम इसमें फ्लक्चुएशंस आती हैं और कॉइल को भी चेंज कर चुके हैं और इसका सीडीआई भी चेंज हो चुका है। लेकिन सम टाइम या भी देखिएगा इसको जो है ना मैं 2500 पे ले जाऊंगा ना, ये 2500 के ऊपर जो है ना फिर ये फ्लक्चुएट करना शुरू कर देते हैं। ये तो इसका मोर मसला है ना, ये तो गेज के अंदर राड के से राड होते नीचे से अंदर। अच्छा, इसका मसला है। मतलब इसकी जो बंद होती थी वो करंट का मसला है, बाहर जो गाड़ी बंद होती है करंट का मसला है। लेकिन ये जो आरपीएम अप डाउन नहीं हो रहे इसके अभी नहीं हो रही, बाहर इंजन से पता लग रहा है, इंजन से पता लग रहा है। इससे पता तो ये इसके गेयर्स का मसला है, कॉइल के जो ये वाली जो स्पीडोमीटर है इसकी तार का मसला है। इसके अंदर राड से साथ पतला सा वो घूम रहा होता है फ्री, पतला सा रॉड है, उसके छोटे छोटे गेयर्स होते हैं, ग्रीस आ गया उनमें, चेंज होंगे वो। तो ये स्पीडोमीटर में जो इसका जो छोटे छोटे नीडल होता है ना, इसके स्मॉल गियर्स होते हैं वो इनएफिशिएंट हैं इस वक्त। इस वजह से ये स्पीड थोड़ी कम डाउन कर रही है, लेकिन इंजन कांस्टेंट स्पीड पे इसका जो है ना इस वक्त चल रहा है। तो इंजन का हमने एक स्मॉल टेस्ट किया है जिसमें 3-4 मिनट के लिए इसको हीटअप किया है और कॉइल को भी चेंज किया है। तो अब अगर सीडीआर और कॉइल को भी चेंज करने के बाद अगेन अगर गाड़ी में कुछ टाइम के बाद अगर मिसिंग का प्रॉब्लम आता है तो इसमें कार्बोरेटर का मसला तो है नहीं, कार्बोरेटर भी हो गया, इंजन भी हो गया, फिर उसके बाद इंशाल्लाह इसको दोबारा देंगे। ठीक है, दोबारा करेंगे दफ़ा। ठीक है। अभी एक दफ़ा गाड़ी को हमने बंद कर दिया है, बंद करके एक दफ़ा दोबारा इसको चेक कर रहे हैं जब ये करंट बना रही है। स्टार्ट कर, अब इसको ले जाऊँ फिर।